नमस्ते दोस्तों। तो आज हम लोग डे इटर्नल मैग्नेटिक क्यूब की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहें और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। इसके साथ ये पता नहीं क्या मिला है, एक बैग मिला है, इसमें क्यूब रख सकते हैं आप। ये मैग्नेटिक क्यूब है। वैसे ये रहा हमारा क्यूब। ऐसे मैंने पहले ही खोल के देख लिया था, इसीलिए इसका ये एक मैग्नेटिक क्यूब है। इसकी कॉस्ट 600 रुपीज़ है, जिसे मैंने अमेजोन से मंगाया था। इसके साथ एक स्टैंड आने वाला था, पर वो स्टैंड पता नहीं क्यों नहीं आया। ठीक ठाक क्यूब है। वैसे इसके सेटअप की ज़रूरत है अभी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।